Hello, dear students and viewers. You are again welcome to my YouTube channel. In today's video, we will discuss another poem from our textbook Hornbill. This poem is written by Walt Whitman, one of the most influential American poets. He is also known as father of blank verse. इसकी पोएम्स आपने 9th, 10th और बाकी क्लासेस में पढ़ी है. ये जो पोएम है द वॉइस ऑफ द रेन, this is actually an imaginary dialogue between the poet and the rain. Conversation between the poet and the rain. इसमें शायर बारिश के साथ बातें करता है और इस पोएम में हमें बारिश की इम्पोर्टेंस, बारिश कहाँ बनती है, किस तरह बनती है और क्या करती है, उस बारिश की इम्पोर्टेंस के बारे में ये पोएम है. बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से लिखी गई है वॉल्ट विटमैन ने. दिस पोएम हैज़ नो राइम स्कीम, ब्लैंक वर्स में है ये पोएम. एक्चुअली इट इज़ अबाउट वाटर साइकिल, जो हमने साइंस में पढ़ा है कि बारिश किस तरह बनती है, किस तरह बादल बनते हैं, फिर बादलों से बारिश बनती है और बारिश फिर किस तरह दोबारा ज़मीन पर गिरती है, फिर वही प्रोसेस रिपीट होता है जिसको हम वाटर साइकिल कहते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल द टाइटल ऑफ दिस पोएम, जैसे कि आप देख रहे हो, द वॉइस ऑफ द रेन. आवाज़, वॉइस हम आवाज़ को कहते हैं. होना तो चाहिए था द साउंड ऑफ द रेन, बट ये जो शायर है इसने टाइटल में ही एक फिगर ऑफ स्पीच इस्तेमाल किया है. दैट इज़ नोन एज पर्सोनिफिकेशन. पर्सोनिफिकेशन, जैसा कि आपको मालूम है, वे नॉन लिविंग थिंग्स और abstract things are given human qualities. abstract things को, नॉन लिविंग थिंग्स को जब हम ह्यूमन क्वालिटीज़ देते हैं, उस प्रोसेस को हम पर्सोनिफिकेशन कहते हैं. और यहाँ रेन को भी पर्सोनिफाई किया गया है, एक पर्सन के रूप में उसको पेश किया गया है. जैसे उसकी अपनी आवाज़ है, जैसे वो बात करता है. द वॉइस ऑफ द रेन, जैसे कि मैंने पहले ही बताया, ये जो पोएम है ये एक इमेजिनरी डायलॉग है, एक बातचीत है शायर और बारिश के दरमियान. नाउ लेट्स रीड दिस पोएम लाइन बाय लाइन. एंड हु आर्ट दाउ. ये जो दाउ है, आर्ट है, ये ओल्ड इंग्लिश के वर्ड्स है, पुराने जो इंग्लिश वर्ड्स है, अब ये इस्तेमाल नहीं होते हैं. एंड हु आर्ट दाउ said I to the soft falling shower. शायर कहता है कि मैंने बारिश से पूछा. Art means are, thou means you. Who are you? मैंने बारिश से पूछा कि आप कौन हो. Said I here means poet. ये जो शायर है ये बारिश से पूछता है कि आप कौन हो. To the soft falling shower. Shower means rain. Soft means falling gently, slowly. Soft falling shower. मैंने हल्की जो बारिश हो रही थी उससे पूछा, आप कौन हो. Which strange to tell. आपको ये अजीब लगेगा, आपको मेरी बात अजीब लगेगी, बट ये हकीकत है. Which strange to tell gave me an answer. इस बारिश ने तो मुझे जवाब दिया. As here translated. और मैं वही जवाब आपके लिए यहाँ तर्जमा उसका कर रहा हूँ, आपको उसका जवाब समझा रहा हूँ, क्योंकि बारिश ने मेरे साथ बात की, आप लोगों के साथ बात नहीं की. उस बारिश ने मुझसे क्या कहा, मैं वही आपको समझा रहा हूँ इन लाइन्स में जो मैं लिख रहा हूँ. I am the poem of earth. यहाँ से बारिश जवाब देती है. I am the poem of earth. मैं इस ज़मीन की शायरी हूँ.
मैं इस ज़मीन की ब्यूटी हूँ, मैं इस ज़मीन की एसेंशियल थिंग हूँ, दैट इज समथिंग दैट इज एसेंशियल टू द अर्थ। यहाँ शायर, यहाँ बारिश बोलती है कि मैं ज़मीन के लिए खूबसूरती हूँ। सेट द वॉइस ऑफ द रेन, बारिश ने मुझे ये जवाब दिया। इटर्नल, दैट मीन्स नेवर एंडिंग। जब से ये दुनिया बनी है बारिश हो रही है, बारिशें होती रहेगी। दैट इज वाई इटर्नल। इटर्नल मीन्स नेवर एंडिंग। I rise impalpable. Impalpable means something that cannot be touched. इतना ऊपर मैं जाता हूँ, इतनी ऊपर मैं जाती हूँ। Out of the land and the bottomless sea. मैं ज़मीन से ही उठती हूँ, समंदर से उठती हूँ, और फिर इतना ऊपर जाती हूँ कि कोई मुझे टच नहीं कर सकता है, कोई मुझे छू नहीं सकता है। यहाँ इवापरेशन से मुराद है। ये जो इवापरेशन प्रोसेस है, ये जो समंदरों का जो पानी होता है या जो नदी नालों का जो पानी होता है, वहाँ से वो इवापरेट होता है सूरज की गर्मी से और ऊपर जाता है। आउट ऑफ द लैंड एंड द बॉटमलेस सी, और उस सी से मैं बनती हूँ जिसका कोई बॉटम ही नहीं है। यहाँ भी एक फिगर ऑफ स्पीच इस्तेमाल हुआ है जिसको हम हाइपरबली कहते हैं। व्हेन समथिंग इज एग्जैजरेटेड, बड़ा चढ़ा कर जब किसी चीज़ को पेश किया जाता है। एंड द बॉटमलेस सी, मैं लैंड से भी बनती हूँ, मैं सी से भी बनती हूँ। फिर क्या होता है मेरे साथ? अपवर्ड टू हेवन, मैं ऊपर की तरफ जाती हूँ, आसमान की तरफ जाती हूँ। वेंस, फ्रॉम वायर, वेंस मीन्स फ्रॉम वायर, वेगली फॉर्मड। फिर मेरी शक्ल चेंज होती है। वेगली मीन्स स्ट्रेंजली। मेरा जब बारिश दोबारा बनती है, इट फॉर्म्स इन अ स्ट्रेंज वे, ऑल टुगेदर चेंज। हालांकि मेरी शक्ल चेंज होती है, इवापरेट होती है ये बारिश, ये पानी। एंड वी आर द सेम, लेकिन शक्ल चेंज होती है, लेकिन मैं वही हूँ, यानी बारिश की ही दूसरी शक्ल हूँ, पानी की दूसरी शक्ल में मैं चेंज होती हूँ। यानी इवापरेशन होती है, बाप बनता है। आई डिसेंड टू लेव द ड्रॉट्स, और जब मैं दोबारा बनती हूँ, बारिश के कतरे जब बनते हैं उन बादलों से, आई डिसेंड टू लेव द ड्रॉट्स। डिसेंड मीन्स कम डाउन। मैं फिर दोबारा वापस आती हूँ। क्या करने के लिए आती हूँ? टू लेव द ड्रॉट्स। ड्रॉट्स मीन्स खुशक साली, जब ज़मीन खुशक होती है, बारिश की कमी जब होती है ज़मीन पर, उन ड्रॉट्स को, उन खुशक सालियों को, उस सूखी ज़मीन को मैं नहलाने के लिए आती हूँ। लेव मीन्स वॉश और बेथ। द ड्रॉट्स, atomies, every tiny particle of the earth is bathed by me. हर एक चीज को मैं तर करती हूँ, हर एक चीज को मैं नहलाती हूँ। डस्ट लेयर्स ऑफ द ग्लोब, इस जमीन पर जो डस्ट होती है, डस्ट लेयर्स होती है, उनको मैं साफ करती हूँ। ये मेरा काम है। And all that in them without me were seeds only. बारिश के बगैर जमीन बिल्कुल सूखी लगती है। जो भी जमीन में होता है, जो भी पेड़ पौधे होते हैं, बाकी जो भी ये जो नेचुरल थिंग्स होते हैं, दे आर जस्ट हिडन। उनकी कोई इफादत ही नहीं होती है मेरे बगैर। लेकिन जो ही मैं उस सूखे जमीन पर पड़ती हूँ, वो चमक उठती है, वो जी उठती है। उससे पहले वो बिल्कुल सीड्स होते हैं जो ज़मीन के नीचे दफन होते हैं। अगर बारिश उन पर नहीं पड़ती है तो वो सीड ज़मीन में ही सूख जाएंगे, उनको पौधे नहीं बनेंगे। दे आर ओनली सीड्स। लेटेंट मीन्स हिडन और इनएक्टिव, अनबार। ये जो सीड्स है, दे विल रिमेन hidden, they will remain inactive, they will remain unborn without me.
बारिश के बगैर वो किसी काम के नहीं है, बिल्कुल ये ज़मीन में ही दफन हो जाएंगे. And forever, by day and night, I give back life to my own origin. And forever, by day and night. By day and night, I give back life to my own origin. जिस जगह मेरा ऑरिजिन होता है, जहाँ से मैं बनती हूँ, उसी प्लेस को, उसी चीज़ को मैं दोबारा ज़िंदगी देती हूँ. यानी मेरा जन्म ज़मीन से होता है, मैं फिर आसमानों का सफ़र करती हूँ, लेकिन दोबारा उसी सूखी हुई ज़मीन पर पड़ती हूँ और उसको दोबारा जन्म देती हूँ, उसको दोबारा लाइव बना देती हूँ, उसमें दोबारा जान फूंकती हूँ. एंड फॉर एवर, बाई डे एंड नाइट, दिन रात, हर रोज़, हमेशा, आई गिव बैक लाइफ टू माई ओन ऑरिजिन. जहाँ से मेरा ऑरिजिन हुआ है, यानी जहाँ से मैं पैदा हुई हूँ या जहाँ से मेरा ऑरिजिन हुआ है, उसी जगह को मैं लाइफ देती हूँ, दोबारा ज़िंदगी देती हूँ, मैं एहसान उसका चुका देती हूँ. एंड मेक प्योर एंड ब्यूटिफाई इट, मैं उसको प्योर बना देती हूँ, मैं उसको खूबसूरत बना देती हूँ, मैं इसको बिल्कुल सजा देती हूँ उस ज़मीन को. जैसे कि हम देखते हैं कि एक सूखी ज़मीन है, बिल्कुल घास ख़त्म हो गई है, लेकिन जो ही बारिश होती है, अगले ही दिन पूरी ज़मीन सरसब्ज और शादाब होती है. तमाम पेड़ पौधे घास फूस उगाते हैं उसमें, जैसे उसमें कोई ज़िंदगी, नई ज़िंदगी आई हो. यहाँ से जो ये 3 लाइन्स है, फॉर सॉन्ग, ये ब्रैकेट में बंद है, लास्ट तक, रिटर्न्स तक. एक्चुअली दीज आर द ऑब्जर्वेशंस मेड बाय द पोइट. बारिश का जवाब यहाँ तक ही था, ब्यूटिफाई इट. अब बारिश नहीं बोलती है, अब शायर जो ऑब्जर्व करता है, उस ऑब्जर्वेशन को उसने इन 3 लाइन्स में बंद किया है, ब्रैकेट में. That is why these two these lines have been put in brackets. ये यहाँ से कंपेयर करता है बारिश और म्यूजिक को, या बारिश और शायरी को कंपेयर करता है. किस तरह बारिश का वजूद और शायरी का वजूद एक जैसा है, किस तरह उनका फंक्शन भी एक जैसा है, उनका काम भी एक जैसा है. For song issuing from its birthplace after fulfillment, wandering. ये जो बारिश होती है, ज़मीन से पैदा होती है, ज़मीन से उसका ऑरिजिन होता है, फिर ये ऊपर जाती है, फिर ये वापस गिरती है, उसी ज़मीन को सैराब करती है. Same is the case with these songs, this poetry. एक शायर एक गीत लिखता है अपने दिल से, ऑरिजिन होता है इन गीतों का, इस शायरी का जो ओरिजिनल प्लेस है वो एक दिल होता है. फॉर सॉन्ग इशूइंग फ्रॉम इट्स बर्थ प्लेस आफ्टर फुलफिलमेंट, फिर हज़ारों लोग इस सॉन्ग को सुनते हैं, कुछ लोग पसंद करते हैं, कुछ लोग पसंद नहीं करते हैं. वॉन्डरिंग, ये घूमता रहता है, लोगों तक पहुंचता रहता है. जिस तरह बारिश हर जगह होती है, चाहे कोई उसको पसंद करे या न करे, लेकिन बारिश बरसती है, बारिश अपना काम करती रहती है. सेम इज़ द केस विद दिस सॉन्ग. ये जो शायर है, ये एक गीत बनाता है, एक पोएम बनाता है, शेर लिखता है, हज़ारों लोग उस शेर को सुनते हैं, हज़ारों जगहों, हज़ारों लोगों तक ये शायरी पहुंच जाती है. वंडरिंग, record or unrecord. Record means cared on or uncared. चाहे कोई उसकी तरफ तवज्जो दे या न दे, चाहे कोई उससे सुने या न सुने, ड्यूली विद लव रिटर्न्स. ये दोबारा उसी दिल में बैठ जाती है. आफ्टर द पोइट हैज संग हिज सॉन्ग, इट सेटल्स बैक इनटू हिज हार्ट विच इज इट इज बर्थ प्लेस. जिस तरह ज़मीन से बारिश उठती है फिर वापस ज़मीन पर ही आती है, इसी तरह शायर अपने दिल से
غزل لکھتا ہے، پوئم لکھتا ہے، اور یہ دوبارہ واپس آتی ہے اس کے دل میں. The song keeps rising again and again from the air. نکلتا رہتا ہے ہر روز اس کے دل سے شاعری، اور یہی شاعری اس کے دل کو پیوریفائی کرتی ہے، اس کے ہارٹ کو بیوٹیفل بناتی ہے، اس کے دل کو صاف کرتی ہے. In the same way the rain does for the earth. جس طرح بارش زمین کو صاف کرتی ہے، اس کو بیوٹیفائی کرتی ہے، اسی طرح شاعر کے دل کو بھی یہ جو غزلیں ہے، یہ جو پوئمز ہے، پیوریفائی کرتی ہے اور ان کو بیوٹیفل بنا دیتی ہے. This was a brief summary of this poem, The Voice of the Rain. It simply is the conversation between the rain and the poet. اور اسی کنورسیشن سے شاعر نے ہمیں اس رین کی امپورٹنس بتائی ہے. In next video we will discuss another topic. Till that, goodbye.